All right, so let's get started. Hello everyone, welcome to Executive IAS. Today we are discussing about lecture number 3 of the foreign policy under the aegis of Nehru. When we talk about Nehru, there are 3 major incidents which shaped the foreign policy of Nehru. All right. What are those 3 major incidents during the time of Nehru? The first was, of course, the Indian independence movement. The second was the imminent Kashmir issue post-independence. And third one was obviously the Indo-China war. Indo-China war of 1965. This one was the same year when we got independence, that was 1947. All right, so these 3 are the major incident which kind of shapes Nehru foreign policy. All right, in the previous lecture we have already discussed about the Nehru's foreign policy tools like the Panchsheel. We have discussed about the non-alignment and also the NAM, that is non-aligned movement. If you haven't watched the previous lecture, after this lecture you can attend that lecture. I will mention the link in the description box. All right, so with this, let's get started. So today we will mainly be dealing with the 2 important topics of the Kashmir issue and the Indo-China war, which will kind of give a summary of Nehru's foreign policy and his approach towards the various affairs of the foreign policy in our country. All right, so this is the important map that we will be keep on coming back to, because this will summarize the both Kashmir issue, as you can see the POK, and also the Aksai Chin issue, which is the a pivotal point when it comes to Indo-China war and relations. All right, so with this is 1962. All right, so with this, let's get started. So the first one is the Kashmir issue. All right, the first one is Kashmir issue. If I have to give you a timeline of Kashmir issue, agar main aap sabko ek timeline batau jisse aap zyada behtar se pure Kashmir issue ko samajh payenge, to chaliye ise hum ek timeline ke through samajhte hain. All right, so the entire Kashmir story begins, the entire Kashmir files begins in the year 1846, right? Agar aapne modern history padha hoga dosto, to you might have knowing this, that in the year of 1846 there was a second treaty of Amritsar which was signed during the time of Anglo-Sikh war. All right, Anglo-Sikh war in the 1846, right? Here the princely state of Jammu and Kashmir comes into existence. All right, इसमें ये शर्त रखी जाती है कि गुलाब सिंह जो कि पहले रूलर होते हैं प्रिंसली स्टेट जम्मू एंड कश्मीर के, अगर वो एक सम ऑफ मनी ब्रिटिशर्स को दे सके तो ही कैन एक्वायर द एंटायर टेरिटरी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर, राइट? बट जो गुलाब सिंह होते हैं दोस्तों, वो पूरी सम ऑफ मनी पे नहीं कर पाते हैं. ही कुड ऑनली पे 75,000 ऑफ रुपीज, इसी के लिए उन्हें 75 लाख ऑफ रुपीज दोस्तों, इसी के लिए उन्हें सिर्फ कश्मीर की जो प्रिंसली स्टेट्स होती हैं, जो कश्मीरी टेरिटरी होती है, वो उन्हें दे दिया जाता है. बट एट द सेम टाइम द एंटायर सोवरेनिटी ऑफ जम्मू एंड कश्मीर वॉज कैप्ट अंडर द ब्रिटिश सोवरेनिटी. ऑल राइट, उसके बाद सेकेंड जो इंपॉर्टेंट ईयर आता है वो आता है 1947, एस इंडिया गॉट इंडिपेंडेंट, एंड एट द सेम टाइम देर वॉज द फर्स्ट Indo-Pak war when it comes to Kashmir. All right, there was a first Indo-Pak war. इसमें क्या हुआ था दोस्तों, इसमें कुछ जो पाकिस्तानी सोल्जर्स थे, अंडर द वेल ऑफ ट्राइब्समैन वो कश्मीर वैली इंटर कर गए थे. उनका मेन एजेंडा क्या था, कश्मीरियों को मारना एंड कश्मीर की टेरिटरी है उसको एक्वायर कर लेना, राइट? जो वहाँ के सोल्जर्स थे, वहाँ के आर्मी थे, वो एक ट्राइब मैन की, वहाँ के लोकल की कपड़े पहन के कश्मीर वैली में इंटर कर गए थे, राइट? एंड देयर मेन एजेंडा वॉज टू
एक्वायर द टेरिटरी ऑफ कश्मीर, राइट। ये एक बहुत ही मेजर इंसिडेंट होता है हमारे इंडियन हिस्ट्री में व्हेन इट कम्स टू कश्मीर इशू। तो जब ये पॉइंट आता है दोस्तों, तो हमारे जो नेहरू जी थे, हमें हमारी जो कंट्री थी बहुत रिसेंटली इमीडिएट इंडिपेंडेंट मिली थी हमें, राइट। वी हैड आवर ओन सेट ऑफ चैलेंजेस, इंटरनल डोमेस्टिक इशूज एंड ऑल्सो द फॉरेन अफेयर्स, राइट। तो 1948 में एस नेहरू वॉज द आर्डेंट डिसाइपल ऑफ गांधी एंड हिज प्रिंसिपल, राइट। ही वॉज मेन बिलीवर इन द प्रिंसिपल्स ऑफ नॉन वायोलेंस एंड एक्सेट्रा। He decided to take this entire issue to the UN rather than engaging in any war and defending India against Pakistan. Nehru ji decided to take this entire issue to United Nations, which was like newly created organization, right? Which was at very very nascent and infant stage, all right? So Nehru ji ne decide kiya ki hum ye puri issue ko UN mein leke jayenge and फिर यूएन का जो भी कॉन्फ्लिक्ट रिजोल्यूशन हुआ हम वो एक्सेप्ट करेंगे, राइट। सो दिस वाज़ द एंटायर पॉलिसी ऑफ द नेहरू जी व्हेन इट कम्स टू कश्मीर इशू, राइट। देन यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो था दोस्तों, उन्होंने यूनाइटेड नेशन कमीशन ऑन इंडिया एंड पाकिस्तान एक कमीशन फॉर्म किया। यूनाइटेड नेशन कमीशन ऑन इंडिया एंड पाकिस्तान 1948 में एक कमीशन फॉर्म किया, ऑल राइट। ये कमीशन का मेन काम क्या था? ये कमीशन का मेन काम था कि वो कश्मीर वैली में आए एंड देखे वहां पे सिचुएशन क्या था। सिचुएशन की इवैल्यूएशन करते हुए उन्होंने ये पाया कि जो इंडिया एंड पाकिस्तान बोथ साइड है, उन्होंने पूरे कश्मीर टेरिटरी में हैवी मिलिटराइजेशन किया हुआ है, राइट। सो द फर्स्ट थिंग विच दे हैव सेड इज टू डीमिलिटराइज द एंटायर कश्मीर वैली, डीमिलिटराइज द एंटायर कश्मीर वैली, राइट, एंड डीमिलिटराइज द एंटायर कश्मीर वैली, राइट। सिर्फ जो एक रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ पोलिसिंग है, सिर्फ वही वहां पे रह सकते हैं इन ऑर्डर टू मेंटेन द लॉ एंड ऑर्डर। जो आजाद कश्मीर फोर्स थी, वहां की जो लोकल फोर्स थी, वही सिर्फ कश्मीर वैली में रह सकती है इन ऑर्डर टू मेंटेन द लॉ एंड ऑर्डर ऑफ कश्मीर। एंड अदर देन दैट The entire military which has been equipped by both Pakistan and India needs to be removed from the Kashmir Valley. ये एक solution UNSC लेके आया दोस्तों। And second most important जो solution था वो था plebiscite का। Plebiscite क्या है दोस्तों? It is a direct voting by the people, right? हम लोगों से ही पूछ लेते हैं कि उन्हें पाकिस्तान में रहना है या इंडिया में रहना है, right? And whatever the decision that people will give will be the final, right? So, ye plebiscite was the second important factor, right? So, Nehru ji was agreed to this entire idea and he kind of accepted the solution provided by the United Nations Security Council. So, this is what is the timeline of Kashmir issue looks like, right? हम कश्मीर इशू को एक सिर्फ नेहरू जी के कनेक्शन से, नेहरू जी के कॉन्टेक्ट से उनकी फॉरेन पॉलिसी समझने की कोशिश कर रहे हैं दोस्तों, ऑल राइट। तो मैं आशा करता हूं अब कश्मीर इशू की एक टाइमलाइन यू माइट हैव गॉट द जिस्ट, ऑलराइट। तो चलिए अब हम फॉरेन पॉलिसी स्पेसिफिक बात करते हैं व्हेन इट कम्स टू जे जवाहरलाल नेहरू एंड द कश्मीर इशू एंड द कॉन्सिक्वेंसेस दैट इट हैड ऑन द फॉरेन पॉलिसी ऑफ अवर कंट्री, राइट। नाउ लेट्स शिफ्ट अवर एंटायर फोकस टू द फॉरेन पॉलिसी ऑफ जवाहरलाल नेहरू, नॉट द कश्मीर, ऑलराइट। तो Kashmir as the most important single factor of India's external relations, right? Kashmir issue also brought the Cold War to the Indian subcontinent, right? Cold War between whom? Between India and Pakistan. Between India and Pakistan, right? As there was a looming Cold War post 1945 between the two major power blocks of the world, that was USA and USSR, there was a gist of Cold War also in Indian subcontinent between two emerging powers that were India and Pakistan, freshly got independent, right? Which was mainly seen in the heavy expenditure on military armament, right? We both were acquiring huge military equipments from the power blocks around the world, right? So since India got independence and accentuated the further this particular issue in the 1962, which was the Indo-China war, right? This Cold War situation in our country between the two neighboring states of Pakistan and China
It got accentuated in the 1962, which ultimately led to the Indochina War of 1962, right? So this was the height of Cold War in our country, right? Cold War, not the Cold War, the main Cold War that is between USA and USSR, right? We are talking about the Cold War in the Indian subcontinent, right? Between the two neighboring power states, that is between India and Pakistan and India and China, right? So the height, the climax of entire Cold War was seen in the 1962 Indochina War. All right, we will see what the Indochina War is, right? So Kashmir continues to be a major factor in India's defense even to this day, right? Our defense expenditure is huge, right? It is multifold than Pakistan, right? Why? Because of this single factor power, that is Kashmir issues, and also the Aksai Chin, that is the China part. All right, so Nehru approached to Kashmir question was also revealed when issue was referred to an UN, right? So how Nehruji will approach to this entire Kashmir issue was basically revealed to us, that is Indians, when he approached to the United Nation, right? So United Nation during that particular time, we are talking about basically 1948, right? Hum 1948 ki baat kar rahe hain. All right, so us time mein jo UN tha dosto, that was very very in the infant, very very chote stage mein tha, right? It was a experimental organization. जैसे कि आपको अगर ध्यान में होगा, वर्ल्ड वॉर वन के बाद में एक एक्सपेरिमेंट हुई थी जिसका नाम था लीग ऑफ नेशन, राइट? सिमिलरली वर्ल्ड वॉर टू के बाद में एक एक्सपेरिमेंट हुई थी जिसका नाम था यूनाइटेड नेशन, राइट? सो वर्ल्ड वॉर टू 1945, राइट? 1945, सो ये सिर्फ 3 साल ही हुए थे इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को एग्जिस्ट में आने के लिए, राइट? एंड इट वॉज वेरी वेरी एक्सपेरिमेंटल ऑर्गेनाइजेशन. And Kashmir issue in the United Nations Security Council. United Nations Security Council was the first such major issue which was referred for the resolution by the United Nations, right? That is why we say that the UN was the experimental organization. It was heavily weighted in favor of the Western powers, right? The Western powers, because they have formulated the structure of the United Nation, all right? So when this issue of Kashmir was referred to the UN, there was a remark in the Constituent Assembly, right? Constituent Assembly by the Nehruji himself, right? He said that our making a reference on this issue to the Security Council of the United Nations was an act of faith, right? जब नेहरू जी कश्मीर इशू को यूनाइटेड नेशन में लेके जा रहे थे दोस्तों, तो उनको एक कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की सहमति चाहिए थी, राइट? तो जब उन्होंने ये प्रपोजल कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में किया, तो नेहरू जी ने ये स्टेटमेंट दिया कि अवर मेकिंग अ रेफरेंस ऑन दिस इशू टू द सिक्योरिटी काउंसिल ऑफ द यूएन वॉज एन एक्ट ऑफ फेथ, बिकॉज वी बिलीव इन द प्रोग्रेसिव रियलाइजेशन ऑफ वर्ल्ड ऑर्डर एंड वर्ल्ड government, right? World order and world government is the two important factor that we need to keep into the mind, right? We, from the very beginning that India came into existence, right, in the year 1947, we were the hardcore believer in the rule based order, and this is how we can quote the examples in the exam as well, right? What is the example that India is one of the flag bearer of rule-based order? This is the example, right? When India could easily engage in war and could have acquired the entire territory of Kashmir and Jammu as well, right? In those crucial time as well, Nehruji preferred the matter to the United Nations Security Council because we had a faith in the world order and a world government, because our main agenda was the rule based order that must prevail in the world, right? So this is what is the kind of precursor of the Kashmir issue, and Jawaharlal Nehru approach towards the Kashmir issue, right? So Nation Security Council passed a resolution proposing that Kashmir dispute should be resolved through
mutual negotiation between India and Pakistan. And as I have told you, it must be decided by plebiscite, right? So this is a newspaper article which says that the Kashmir accedes to India, plebiscite soon on the ruler's decision, right? So as people were basically inclined towards the accession to India rather than Pakistan, right? And as UNSC also suggested a plebiscite, we were very sure that if plebiscite would have to happen, then Kashmir will come to our country, right? So this is what UNSC has suggested to our to India and both Pakistan, right? That the entire conflict should be resolved through the mutual negotiation and also by taking the consideration of the people through plebiscite, right? However, India ruled out the option of either holding a plebiscite as proposed by UN Security Council or accepting any outside intervention as desired by Pakistan in resolving the Kashmir issue, right? So here the important things that we need to keep in mind is that India ruled out the option, right? The option which was rendered by the United Nations Security Council. Why did India rule this out, right? Because we already had an instrument of accession signed with the Kashmir, right? The ruler Maharaja of Kashmir. And we were very much assured that Jammu and Kashmir will come into India, right? Because people already want to be with India rather than with Pakistan. Why? Because if we will leave just one territory, one valley of Kashmir, the majority of the territory of Jammu and Kashmir, from Jammu to Ladakh to Leh to Poonch Valley and etc., this all are the Hindu majority territories, right? And they will always incline to be with India rather than being with Pakistan, right? So this is a kind of common sense, right? Then why to spend a lot of amount of money to conduct plebiscite and then decide that that the territory of Jammu and Kashmir will come to India, right? So this is what is the rationale of Nehruji to refute out the suggestions rendered by the United Nations, right? And there were several internal issues that were also prevailing in our country, which made it which made the plebiscite a kind of knock on the image of India that India was building during that time, right? So this is what is the solution of the United Nations and our response to the solution of the United Nations. Since there was no breakthrough in resolving the vexed issue and discussed over Security Council resolution, Pakistan decided to acquire Kashmir by waging an undeclared war against India in year 1965, right? 1965, we had Second Indo-Pak War and resolved to resort to non-peaceful means to achieve its aims. All right. So as we know that Pakistan, again, it waged a war in the year 1965, right? We had Second Indo-Pak War, where again Pakistan was humiliatedly defeated in the war, right? Though they have successfully ensured that they acquire this northern part of Jammu and Kashmir as a Pakistan occupied Kashmir, right? They call it as Gilgit-Baltistan, but this is the Pakistan occupied Kashmir, which they have occupied insidiously in the sense little by little, right? Little by little, they have acquired this entire territory of Pakistan occupied Kashmir, right? So this was all about the Kashmir issue and the Nehruji's approach towards the Kashmir issues, right? So हमारे लिए जो काम का बात है दोस्तों वो है नेहरू जी की जो अप्रोच थी, राइट? नॉट द एंटायर स्टोरी. ऑफ कोर्स द एंटायर स्टोरी इज इंपॉर्टेंट, बट मोर इंपॉर्टेंट पार्ट इज नेहरू जी डिसीजन टू टेक दिस एंटायर कश्मीर इशू टू द यूनाइटेड नेशन, राइट? वी कुड हैव इजिली वन इफ वी वुड हैव बीन एंगेज इन द वॉर, बट स्टिल नेहरू जी आइडियल्स ऑफ पंचशील, नेहरू जी आइडियाज ऑफ पीस, right, of peace, of non-aggression, right? He was hardcore Gandhian ideologist, right? That is why he made sure that he resolved this entire issue in a peaceful way by taking this entire issue to the United
nation, right? So this is something which needs to be taken into consideration, right? Despite being assured of the outcome of the war, still he thought that let's resolve this entire conflict in peaceful manner rather than engaging in any non-violent activities, right? So this is what shows us the etiquette and foreign policy approach of Nehruji's, right, in such a grave issues like Kashmir issues, right? The second most important event that comes is Indo-China relations, right? Indo-China relation. So again, let's understand this entire Indo-China relation with again a timeline, all right? So if I have to draw a timeline here, right? So this entire story starts in the year 1950s, right? We are not talking about the 1949, the Cultural Revolution in China, Mao Zedong and etc. They were of course the part of the entire issue, but we will start with the 1950, right? When the formal diplomatic relation with China was established under Nehruji, right? When India got independent, when India became Republican government, right? We had our own constitution. When it comes to foreign policy framework, our main goal was to have a kind of good relation with our neighboring states, right? Of China and etc., right? And Nehruji, when it comes to neighboring states, Nehruji always looked towards China. Why? Because of the shared culture that he believed India and China had, right? We both were the under the clasp of British colony, right? Even China and India, we both suffered at the hand of colonial powers, right? And we both were struggling to eradicate poverty, right? So it is basically understand ki jinki goal saath mein hoti hai, jiski goal same mein hoti hai, wo basically friend ban sakte hain, right? जिनकी एम, जिनकी एजेंडा, जिनके गोल सेम होते हैं, जिनकी प्रॉब्लम सेम होती है, वो यूजुअली एक दूसरे को ज़्यादा आसानी से समझ सकते हैं, राइट? तो यही नेहरू जी को भी लगा, ऐसा ही लगा, क्योंकि इंडिया एंड चाइना बोथ द कंट्रीज हैव कॉमन प्रॉब्लम्स, राइट? वी बोथ हैड सफर्ड एट द हैंड्स ऑफ कॉलोनियल पावर्स. We were also struggling to eradicate poverty and development. That is why Nehruji first looked towards China and sought to establish diplomatic relations with the China, right? Then came the second most important year, that is 1954, when we signed the Panchseal Agreement with China, right? Panchseal Agreement, in yesterday's lecture we have discussed it in very very detail, right? Mutual non-interference, mutual non-aggression, mutual respect, and mutual respect of territory and integrity of each other state, all right? Then we have equality and mutual benefit, right? So these are some of the principles that were enshrined in the Panchseal Agreement that was signed between India and China, all right? Then comes a year 1959. Again, this year is a kind of a edifice, a precursor to the 1962 war, right? What happened in this time? Basically, there was a Tibetan uprising. We will learn the entire story. Just remember, there was a Tibetan uprising. Agar aapko malum hoga dosto, the Dalai Lama asylum, right? Dalai Lama, His Holiness the Dalai Lama, he sought asylum in our country and our government approved the asylum of Dalai Lama, right? So this was one of the major excuses which was found by China to attack India, right? And then came the D-Day, that is 1962, when there was a final war between India and China, right? India was not ready. India was never expecting China to engage in a war, right? Because Nehruji always had that idealistic notion of Hindi, Chini, Bhai Bhai and etc. But still, China ne hamare peeth mein ek khanjar jod ka ghopa. Alright, so we will see this entire timeline in detail and we will also see the Nehruji's approach towards the Indo-China war and also the relation. Alright, so right, as we have discussed that Nehruji's first perspective was that when it comes to India and China, we both have a common cultural threats, right? We also had the common sufferings, right? We both suffered at the hands of colonial power. We were struggling to eradicate poverty and underdevelopment, right? So Nehruji believed that ki
अगर हम दोनों के प्रॉब्लम सेम है, हम दोनों के गोल्स सेम है, हम दोनों के एजेंडा सेम है, वी बोथ सफर्ड एट द हैंड्स ऑफ ब्रिटिशर्स, कोलोनियल पावर्स एंड एक्सेट्रा, तो हम एक दूसरे को अच्छे से समझेंगे, राइट? तो आपका प्रॉब्लम वही ज़्यादा अच्छे से समझ सकता है जो ऑलरेडी उस प्रॉब्लम से या तो गुजर रहा है या तो गुजर चुका है, राइट? सो दिस इज वॉट नेहरू जी थॉट दैट अवर प्रॉब्लम विल बी बेस्ट अंडरस्टूड बाय द चाइना. सो लेट्स टर्न टू चाइना एंड दिस इज वॉट हैपेंड ड्यूरिंग द ईयर 1950, राइट? We sought to establish a formal diplomatic relation with the China. And just keep this in mind, friends, right? This is very, very important. China post-cultural revolution in the year 1949, आपको याद है ना Mao Zedong की cultural revolution, the blood revolution, right? And China was born as a communist state, right? चाइना एज अ कम्युनिस्ट स्टेट बॉर्न हुआ था, राइट? तो जितने भी मेजर पावर्स ऑफ द वर्ल्ड थे वो चाइना को रिकॉग्नाइज कर ही नहीं रहे थे, राइट? वो चाइना को एज अ कंट्री, एज अ सॉबरिन स्टेट मान ही नहीं रहे थे, राइट? बट इंडिया वॉज द फर्स्ट नॉन सोशलिस्ट स्टेट, राइट? सोशलिस्ट स्टेट जितने तो थे वो तो मान रहे थे, बट जितने वेस्टर्न पावर थे, राइट, एज वी नो दैट वर्ल्ड वॉर टू के बाद बेसिकली जो वेस्टर्न पावर्स थी दोस्तों, पैन अमेरिकाना का कॉन्सेप्ट आ गया था जहां पे अमेरिका वॉज इमर्ज्ड एज अ मेजर पावर, राइट? तो अमेरिका चाइना को रिकॉग्नाइज कर ही नहीं रहा था, तो अफकोर्स ये बात है कि उनकी एलाई भी हैं वो भी रिकॉग्नाइज नहीं करेंगे, राइट? एंड देन इंडिया इमर्ज्ड, इंडिया जो चाइना को जो रिकॉग्नाइज कर रहे थे दोस्तों वो सिर्फ सोशलिस्ट कुछ कंट्रीज थे, राइट? जैसे क्यूबा हो गया, वियतनाम हो गया और कोरिया हो गया, ये कुछ चंद सोशलिस्ट कंट्रीज थे जो चाइना को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार थे, और एल्स एंटायर वर्ल्ड वॉज फेसिंग बैक ऑफ चाइना, राइट? एंटायर वर्ल्ड वॉज टर्निंग अगेंस्ट चाइना, राइट? क्यों? क्योंकि द मीन्स ऑफ चाइना गेटिंग इंडिपेंडेंस थ्रू कल्चरल रिवॉल्यूशन वॉज वेरी वेरी ब्लीक, इट वॉज ब्लडी, राइट? वी नो द कल्चरल रिवॉल्यूशन ऑफ माओ जेडोंग, राइट? एंड दैट इज द ब्लीकेस्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ चाइना, बट ड्यूरिंग दैट टाइम इंडिया इमर्ज्ड एज द फर्स्ट नॉन सोशलिस्ट कंट्री टू रिकॉग्नाइज चाइना, राइट? इंडिया इमर्ज्ड एज द फर्स्ट नॉन सोशलिस्ट कंट्री टू रिकॉग्नाइज चाइना एज एन स्टेट, राइट? एंड इतना बड़ा योगदान जो इंडिया का है दोस्तों वो चाइना भूल गया, राइट? इट इज नॉट अ ईजी बॉल गेम दैट वी आर टॉकिंग अबाउट, राइट? आप अभी के टाइम में मत सोचिए, अभी तो वी टॉक अबाउट नेशनल इंटरेस्ट, वी टॉक अबाउट इंडियाज फर्स्ट पॉलिसी एंड एक्सेट्रा. हम बात कर रहे हैं दोस्तों जब कोल्ड वॉर की क्लाउड पूरे विश्व में बहुत ज्यादा भावी हो रही थी, बहुत ज्यादा लूमिंग थी, राइट? And during that time, Nehru ji's valor, right? Unki jo himmat thi to declare that yes, we accept China as a sovereign state, right? This is what is the etiquette when it comes to foreign policy of Nehru ji. This is what is the stature that we talk about when it comes to Nehru ji. All right. So this is what was the story. All right. So it was hoped that the both countries would join hands to bring Asia to its rightful place, right? Because when we talk about geographically, friend, India and China, they combinedly constitutes around more than 70% of entire Asia, right? So this is what the Nehruji thought. It was thought that the both countries would join hands to bring Asia to its rightful place, to bring Asia to the main position which it deserves in the world power, right? Because this is also the time where the imperialism, where the colonialism was in decline, right? And the powers in Asia were getting independent, like newly independent from China to India, to all the colonies in Asia were getting independent from the hands of Britishers, right? So that is why Nehruji thought that the both the countries would join hands to bring Asia to its rightful place, right? The lost glory that we talk about, the lost glory, right? Because India and China de facto were known as the
richest civilizations of the world, right? But due to imperial policy, but due to the colonial policies, we have lost our glory, right? When India achieved her independence, the 70% of our population was under the poverty, right? The same story goes also with the China. That is why Nehruji thought that if both countries will join hand, we will bring this both country and also the Asia as a continent to the right place, right? For its part, India voiced for representation of China in the United Nations Security Council as well, right? So, ये एक reason था दोस्तों, जो आज के time में हम बोलते हैं कि that was the biggest mistake of the Nehru ji to refuse the seat in the United Nations Security Council because China was not having the same, right? हम बोलते हैं कि वो नेहरू जी की बहुत बड़ी blunder थी, वो हो सकती है blunder. I am not judging, I am not here to judge what was right or wrong, but I am here to show you all that yes, these all were the factor that he took into the consideration for his rationality of not choosing a permanent 5 seat in United Nations Security Council if China was not having the same, right? It was the rationality that Nehruji was bringing forward, right? So India did not support the US position in declaring China as an aggressor state in the Korean War, right? So entire world was turning against China, right? During the 1950s, right? Even USA, right? America strongly criticized the China stance as an aggressor in the Korean War, right? So, but during this time, India stood strongly in order to defend China, in order to accept China as a sovereign state, right? So, इतने सारे योगदान रहे हैं दोस्तों इंडिया के when it comes to China. But China को 5 साल भी नहीं लगा ये सारी बातें भूल के अपने जो ड्रैगन नेचर है उसको दिखाने का, right? उनकी जो ड्रैगन नेचर है उसे दिखाने का. Right, so this is what is the precursor of the Indo-China relation, right? Then we come to the year 1959, right? 1959 mein kya hua tha, right? So after the Chinese revolution of 1949, right, of cultural revolution basically of Mao Zedong, right, hum ye Tibetan crisis basically Tibetan uprising ke naam se bhi jana jata hai dosto, ye basically 1959 mein hua tha, all right? तो इसकी स्टोरी शुरू होती है 1949 कल्चरल रिवॉल्यूशन के टाइम में ही. ऑल राइट, चाइना वांटेड टू इनकॉर्पोरेट द टिबेट रीजन एंड क्लेम्ड इट एज एन इंटीग्रल पार्ट ऑफ चाइना, राइट? सो चाइना ऑलवेज वांटेड अ वन नेशन पॉलिसी, राइट? चाइना ऑलवेज सॉट फॉर वन नेशन पॉलिसी, राइट? आज जो हम चाइना एंड ताइवान के बीच में दोस्तों, चाइना एंड हांगकांग के बीच में जो मेजर डिफरेंसेस इश्यूज देखते हैं वो क्यों देखते हैं, दैट इज बिकॉज ऑफ वन नेशन पॉलिसी ऑफ माओ जेडोंग, राइट? वन नेशन पॉलिसी वाज द ब्रेन चाइल्ड ऑफ माओ जेडोंग ड्यूरिंग द कल्चरल रिवॉल्यूशन इटसेल्फ, राइट? ही विजन्ड चाइना एज एन वन नेशन विच विल मेनली इनकॉर्पोरेट ऑल दिस रीजन, राइट? इंक्लूडिंग ताइवान, जिंगजियान, then including Tibet, Xinjiang here, Taiwan, and all this northern China, all right? So this was one nation policy under the Mao Zedong, right? So under this policy, China always wanted to incorporate Tibetan region under this particular one nation policy, right? So in 1950, China attacked the eastern part of region and occupied Chamdo region, all right? तो अगर मैं आपको एक जिस्ट बताऊं दोस्तों, चलिए हम एक मैप ड्रॉ कर लेते हैं सबसे पहले तो, राइट? ये हो गया हमारा मैप, तो आपको दिख ही रहा होगा वैसे, बट ये हो गया हमारा प्यारा भारत दोस्तों, और ये हो गया पूरा एंटायर रीजन ऑफ चाइना मान के चलिए, राइट? तो ये जो रीजन है दोस्तों, ये बेसिकली टिबेट है, राइट? टिबेट है. मैं आपको एक बात बताऊंगा दोस्तों, आपको लगता होगा कि इंडिया डायरेक्ट चाइना के साथ बॉर्डर शेयर करता है, बट दिस इज नॉट करेक्ट, राइट? जो मेन लैंड चाइना की हम बात करते हैं दोस्तों, वो बेसिकली ये जो कोस्टल लाइन ऑफ चाइना है वो है, ऑल राइट? ये जो कोस्टल लाइन ऑफ चाइना, ये है मेन लैंड ऑफ चाइना, जहां पे चाइना की 80
परसेंट ऑफ पॉपुलेशन रिसाइड करती है, राइट। यहां पे सारे स्पेशल इकोनॉमिक जोन है चाइना के, ये सारे ट्रेड सेंटर है चाइना के, राइट। बाकी की ये जो 80% टेरिटरी है दोस्तों, राइट, चाइना की सिर्फ ये 20% लैंड में उनकी 80% पॉपुलेशन लिव करती है, राइट। उनकी 80% पॉपुलेशन उनकी सिर्फ 20% टेरिटरी में रहते हैं, बाकी का जो ये 80% टेरिटरी है दोस्तों चाइना का, जो बेसिकली जिंगजियान है एंड टिबेट है, वो तो बहुत ज्यादा एक डेजर्ट एरिया है, राइट, कोल्ड डेजर्ट है ये सारे, राइट, जो बंजर है, जहां पे एग्रीकल्चर ट्रेड कुछ भी नहीं हो सकता, राइट, ना कि कोई अच्छे खासे रिसोर्सेस है। बट व्हाई चाइना ऑलवेज हैड द विजन टू इनकॉर्पोरेट टिबेट, राइट, व्हाई, बिकॉज ऑफ द जिनजियांग, राइट। जिनजियांग ये टेरिटरी है दोस्तों जहां पे मुस्लिम पॉपुलेशन ऑफ चाइना रहती है, राइट, एंड टिबेट वॉज ओनली अ रूट टू कनेक्ट मेनलैंड चाइना टू द जिनजियांग, राइट, वरना उनको ऊपर की जो टेरेन्स है, जो ये सैंड माउंटेन्स है दोस्तों, राइट, जो चाइना चाइनीज लैंग्वेज में सैंड मतलब माउंटेन्स होता है, राइट, तो उनकी जो टेरेन है, टोपोग्राफी है, वो बहुत माउंटेनस है, तो उस वे उस तरफ से उनको जो रास्ता बनाना बहुत ही मुश्किल होता, राइट, मेनलैंड चाइना एंड टिबेट जिंगजियांग को कनेक्ट करना बहुत ही मुश्किल होता, राइट, जिंगजियांग को कनेक्ट करना बहुत मुश्किल होता। अगर ये मेनलैंड चाइना है दोस्तों तो यहाँ पे जिंगजियांग है, राइट, और ये तिब्बत, ये पूरा तिब्बत वाला रीजन है, राइट, तो वो मेनलैंड चाइना से जिंगजियांग को कनेक्ट सिर्फ तिब्बत के थ्रू कर सकते थे, ऑलराइट, इसीलिए उनके लिए तिब्बत एज एन जियोग्राफी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, ऑलराइट, दैट इज व्हाई चाइना ऑलवेज सॉट टू इनकॉर्पोरेट तिब्बत इनटू द वन चाइना पॉलिसी, ऑलराइट। तो 1950 में उन्होंने लिटिल बाय लिटिल ईस्टर्न पार्ट से टिबेटन जो सॉवरेन टेरिटरी थी उसको ट्रेसपास करना स्टार्ट किया, राइट, उसको एक्सपेंड करना, उसको इंसीडियसली अटैक करना स्टार्ट किया, राइट। दिमाग कैसा होता है, थोड़ा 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 करके वो पूरी लकड़ी को खा जाता है, राइट, वैसे ही चाइना ने ईस्टर्न पार्ट से, उन्होंने चैमडो रीजन जो काफी एक बैरन रीजन था ऑफ तिब्बत, वहां से स्टार्ट किया एंड उसको पहले 1950s में एक्वायर किया, राइट। हम जो 1959 की तिब्बत क्राइसिस जानते हैं दोस्तों, जहां पे फाइनल अपराइजिंग हुई थी, जहां पे दलाई लामा तिब्बत छोड़ के इंडिया में आ गए थे, उसकी स्टोरी 1950 में ही स्टार्ट हो जाती है। 9 साल का ये टाइम था दोस्तों जो चाइना को लगा पूरे इस तिब्बत को एक्वायर करने में, राइट। तो 1950 में चाइना ने इंसीडियसली लिटिल बाय लिटिल उनके ईस्टर्न रीजन है, जो चैमडो रीजन है, उसको एक्वायर करना स्टार्ट कर दिया, राइट। व्हाइल इंडिया वाज अवेयर अबाउट दिस इशू, राइट, इंडिया प्रोटेस्टेड अगेंस्ट दिस अग्रेशन, राइट, इंडिया स्ट्रांगली प्रोटेस्टेड अगेंस्ट दिस अग्रेशन दैट द सॉवरेनिटी ऑफ टिबेटन नीड्स टू बी मेंटेन, राइट, क्योंकि ब्रिटिशर्स अंडर इंडियन एक्सपेंशनिस्ट पॉलिसी अगर वो चाहते दोस्तों तो वो तिब्बत को भी अरुणाचल प्रदेश के अंदर एक्वायर कर सकते थे, राइट। वो जो तवांग का जो मेन कॉन्फ्लिक्ट है, आज तो हम इस पर बात नहीं करेंगे, तो हम चाहते तो हम तिब्बत को भी अपने अंदर ब्रिटिशर्स ले सकते थे भारत के अंदर, बट इट वॉज वेरी वेरी बुद्धिस्ट ड्रिवेन स्टेट, बहुत पीस ये सब को फोकस करते थे दोस्तों, इसीलिए अंडर सर्टेन कंडीशंस ब्रिटिशर्स ने ये इंस्ट्रूमेंट साइन किया कि हम तिब्बत को एज एन सॉवरेन स्टेट मानेंगे, हम तवांग को सिर्फ इंडिया में लेंगे एंड आप अपनी मोनेस्ट्री प्रैक्टिसेस, बुद्धिस्ट प्रैक्टिसेस जारी रखिए। ये इंस्ट्रूमेंट साइन हुई थी बिटवीन ब्रिटिशर्स एंड तिब्बत सॉवरेन स्टेट, राइट। तो इस इंस्ट्रूमेंट के तहत हम इंडिया चाहते तो हम तिब्बत को लीगली क्लेम कर सकते थे कि तिब्बत इज अ पार्ट ऑफ इंडिया, राइट, बट हमने ऐसा नहीं किया। बट चाइना स्टार्टेड एक्वायरिंग तिब्बत फ्रॉम द ईस्टर्न रीजन ऑफ चैमडो रीजन, राइट। व्हेन इंडिया केम टू नो अबाउट दिस पर्टिकुलर इंसिडेंट, इंडिया स्ट्रांगली प्रोटेस्टेड अगेंस्ट दिस एग्रेशन ऑफ चाइना, राइट। इट ऑल्सो ऑफर्ड, इंडिया ऑल्सो ऑफर्ड टू मीडिएट बिटवीन द तिब्बत एंड चाइना, राइट, बट चाइना रिफ्यूज दिस पर्टिकुलर प्रपोजल ऑफ मीडिएशन, क्लेमिंग दैट दिस इशू इज द डोमेस्टिक इशू ऑफ चाइना, राइट। जब इंडिया को पता चला दैट चाइना इज लिटिल बाई लिटिल एक्वायरिंग द तिब्बत रीजन, राइट, अटैकिंग द तिब्बत रीजन, पहले तो इंडिया ने प्रोटेस्ट किया, राइट, देन
इंडिया ने एक प्रपोजल किया, चाइना को एक प्रपोजल दिया कि वी आर रेडी टू मीडिएट बिटवीन यू एंड टिबेट, राइट, दैट इज चाइना एंड टिबेट. बट चाइना ने स्ट्रांगली इस प्रपोजल को रिफ्यूज कर दिया, क्लेमिंग दैट इट इज द डोमेस्टिक इशू ऑफ चाइना, राइट, एंड इंडिया हैव नो राइट टू वॉट, नो राइट टू इंटरफेयर इन इट, राइट. So under Panchsheel Agreement in 1954, India voluntarily gave up its military, communication and postal and other rights over Tibet, which it had inherited from the British in accordance with the Anglo-Tibetan Treaty of 1904, right? So just अभी मैं आपको जो बता रहा था दोस्तों, India had a legal claim over Tibet, right? We had our rights to have military communication and postals, postal institution established and Tibet, right? हमारे पास में ये ट्रीटी थी, एंग्लो टिबेटन ट्रीटी ऑफ 1904, ये एक लीगल डॉक्यूमेंट थी दोस्तों जो ब्रिटिशर्स ने साइन किया था विद टिबेटन सॉवरिन, टिबेटेड सॉवरिन स्टेट, दैट इंडिया विल हैव अ इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन व्हेन इट कम्स टू मिलिट्री कम्युनिकेशन एंड पोस्टल विद टिबेटन स्टेट, राइट. बट वी हैड अ लीगल क्लेम ओवर टिबेट, राइट, बट अंडर पंचशील अग्रीमेंट, राइट, वी गेव अप that, right, you remember non-mutual, non-interference, mutual peace, mutual cooperation, all this treaty, we gave up our instrument of accession, right, instrument of accession is the power to have our military communication and postal services in Tibet, right, we gave up our instrument of accession, we have nullified this Anglo-Tibetan treaty of 1904, right, we just gave up our important document, our legal status over Tibet, right. So when China knew that yes, now India have no legal right because India legally gave up this all, China started acquiring the Tibet region in major and heavily deployment under the military regime, all right. So this is what happened. So India recognized China's claim over Tibet region. So ek time baad India ne bhi recognize kar liya the claim over China Tibet region, right, because इंडिया इन नो मीन्स, इंडिया कभी ऐसा नहीं चाहता था दोस्तों कि इंडिया एंड चाइना के रिलेशन खराब हो, राइट. तो पहला तो जो इंडिया था उसकी जो लीगल ओनरशिप थी टिबेट के ऊपर, पहले तो इंडिया ने इसे भी जाने दिया, राइट. वी हैड दिस ट्रीटी ऑफ एंग्लो टिबेटन ट्रीटी ऑफ 1904 जिसके अंडर इंडिया अपनी इंस्ट्रूमेंट ऑफ एक्सेशन एम्पावर कर सकती थी टिबेटन के अंदर, राइट, टिबेट टेरिटरी के अंदर हम अपनी मिलिट्री कम्युनिकेशन एंड पोस्टल सर्विसेज डिप्लॉय कर सकते थे टिबेट के अंदर, बट इंडिया ने अंडर पंचशील अग्रीमेंट इसे लेट गो कर दिया, इसे जाने दिया कि चलो कोई बात नहीं, राइट. जब चाइना ने टिबेट को लिटिल बाय लिटिल एक्वायर करने लगा, हमने ये भी मान लिया कि चलो कोई बात नहीं, चाइना का जो क्लेम है टिबेट रीजन के ऊपर वो जायज है, राइट, क्योंकि टिबेट इज अ पार्ट ऑफ चाइना एज एन सबकॉन्टिनेंट, राइट. तो चलो कोई बात नहीं, राइट. चाइना ऑल्सो एश्योर्ड इंडिया दैट टिबेट वुड बी गिवन मच ग्रेटर ऑटोनॉमी, दो कमिटमेंट रिमेन इल्यूसिव, राइट. तो जैसे आपको अगर हांगकॉन्ग की स्टोरी मालूम होगी दोस्तों कि हांगकॉन्ग वॉज अ टेरिटरी अंडर द ब्रिटिश, राइट, अंडर द ब्रिटिशर्स. तो जब हांगकॉन्ग को ब्रिटिशर्स ने चाइना को हैंड ओवर किया तो ब्रिटिशर्स ने भी यही शर्त रखी कि हांगकॉन्ग को एक डेमोक्रेटिक स्टेट माना जाएगा, ना कि जैसे कम्युनिस्ट स्टेट चाइना है वैसा बनाया जाएगा, राइट. तो कुछ टर्म्स एंड कंडीशन रखे गए, उस टर्म्स एंड कंडीशन के अंडर ब्रिटिशर्स ने हांगकांग को चाइना के अंडर चाइना को दे दिया, ऑलराइट. सो सिमिलरली जब तिब्बत की बात आई थी दोस्तों तो इंडिया ने भी कुछ टर्म्स एंड कंडीशन रखे थे चाइना के साथ में, एंड चाइना ऑल्सो एश्योर्ड, राइट, चाइना ने ये अग्री भी किया कि दैट यस हम टिबेट को ज्यादा ऑटोनॉमी देंगे, आप इसकी चिंता बिल्कुल मत कीजिए, राइट. बट ये ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ, जैसा कि हम जानते हैं चाइना इल्यूसिवली अटैक ओवर टिबेट, राइट, जिससे जो वहाँ की एंटायर सोवरेनिटी सिस्टम थी, जो दलाई लामा का कॉन्सेप्ट था, हिज होलीनेस दलाई लामा को भी भारत में असाइलम सीक करना पड़ गया, राइट. सो नेहरू जी वॉज अवेयर दैट द चाइनीज रिवॉल्यूशन ऑफ 1947 रिप्रेजेंटेड अ फंडामेंटल ट्रांसफॉर्मिज्म, राइट. अब इसकी भी स्टोरी सुनिए, बहुत ज़्यादा टाइम ये एक्सक्यूज लोग देते हैं, ये क्रिटिक्स लोग नेहरू जी को क्रिटिक करते थे कि नेहरू जी वॉज टू आइडियलिस्टिक, राइट, नेहरू जी वॉज टू आइडियलिस्टिक एंड एक्सेट्रा, राइट.
नेहरू जी कंप्लीटली, ये बहुत बड़ी गलती थी। आज जो भी इंडो एंड चाइना का बीच में जो भी इशू है वो नेहरू जी के कारण था, ऐसा लोग क्रिटिक करते हैं, राइट। बट ड्यूरिंग द टाइम ऑफ 1949 ऑफ कल्चरल रिवॉल्यूशन, राइट, नेहरू जी वॉज अवेयर ऑफ द ट्रू फेसेस ऑफ चाइना, राइट। नेहरू जी जानते थे, अगर नेहरू जी गांधियन प्रिंसिपल के फॉलोअर थे, गांधियन प्रिंसिपल ऑफ नॉन वायलेंस पीस एंड एक्सेट्रा के आर्डेंट फॉलोअर थे, तो वहीं पे जो माओ जेडोंग था दोस्तों, जो चाइना के मेन प्रीमियर थे, वो वायलेंस में बिलीव करते थे, वायलेंस फॉर पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स, राइट, वायलेंस फॉर पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव पर बिलीव करते थे। सो इट वॉज नॉट दैट द नेहरू जी वॉज नॉट अवेयर अबाउट द ट्रू फेस ऑफ चाइना, दिस इज नॉट ट्रू, राइट। इवन ही सेड इन द लोकसभा इन द ईयर 1959 दैट वी नो इनफ हिस्ट्री टू रियलाइज दैट अ स्ट्रॉन्ग चाइना इज नॉर्मली एन एक्सपेंशनिस्ट चाइना, राइट। ही सेड इन द ईयर 1959 व्हेन दलाई लामा सॉट रिफ्यूजी इन आवर कंट्री, असाइलम इन आवर कंट्री, ही सेड इन लोकसभा दैट वी नो इनफ हिस्ट्री टू रियलाइज दैट स्ट्रॉन्ग चाइना इज नॉर्मली एन एक्सपेंशनिस्ट चाइना. That is why the 1962 Indo-China war was a border dispute which culminated into a war, right? As we know that Nehruji said that the strong China is an expansionist China. Jitni powerful China hoga, utna China expand karega, right? Nehruji was aware about that issue, right? So the entire 1962 Indo-China war was a border dispute, right? We will be seeing how this border dispute culminated into a war of 1962, right? So अब यहाँ पे एक बहुत ही साझा story start होती है दोस्तों। अब हम एक foreign policy से traverse कर रहे हैं, transform कर रहे हैं border dispute में, right? Border dispute में एक कैसे ये एक border dispute इंडो चाइना वॉर में कल्मिनेट हुआ, ऑल राइट, कल्मिनेट हुआ। हम अभी मेनली नेहरू जी की अप्रोच देख रहे हैं, राइट, नेहरू जी का कैसा अप्रोच था व्हेन इट कम्स टू इंडो चाइना वॉर, राइट। तो हम जस्ट एक ट्रांसग्रेशन लेके हम एक 1962 चाइना इंडो चाइना वॉर का मेन कॉजेस देख रहे हैं, राइट। तो फर्स्ट टू इशूज दैट लेड टू द डिस्प्यूट बिटवीन द इंडिया एंड चाइना, राइट, वॉट वेयर द टू इशू, राइट। तो अगर हम इंडिया एंड चाइना के बॉर्डर को देखें दोस्तों, तो हम सबको लगता है कि इंडिया एंड चाइना का जो मेन बॉर्डर है वो है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, लाइन ऑफ एक्चुअल एक्चुअल कंट्रोल, राइट, जो LAC बोलते हैं हम, LAC। बट ये सिर्फ एक पार्ट ऑफ इंडिया चाइना बॉर्डर है दोस्तों, ये सिर्फ एक पार्ट ऑफ इंडिया चाइना का बॉर्डर है जो कि बहुत स्मॉल है, राइट। ये अगर आप देखें तो ये जो आप अक्साई सीन वाला रीजन देख रहे हैं दोस्तों, और ये जो आप डॉटेड लाइन देख रहे हैं, ये है LAC, दैट इज लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, राइट। तो एक तो हम बॉर्डर शेयर करते हैं ये वाला, राइट, जिसको हम बोलते हैं वेस्टर्न फ्रंट, राइट। फिर एक होता है मिडिल फ्रंट जो हिमाचल प्रदेश थोड़ा थोड़ा उत्तराखंड होता है, तो ये कहीं ना कहीं पीसफुल है दोस्तों, राइट। तो एक जो वेस्टर्न फ्रंट में आता है वो है LAC, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, राइट। जो ये मैप में ये जम्मू कश्मीर आप देख रहे हैं, ये आधा ग्रीन वाला एरिया ये POK हो गया, और ये हमारा जम्मू एंड कश्मीर हो गया। इसमें से जो ये अक्साई सीन वाला रीजन है दोस्तों, जिस पर चाइना क्लेम करता है, ये बेसिकली 1200 किलोमीटर का बॉर्डर है जो कि LAC है, राइट। बट एक और बॉर्डर है दोस्तों जिसको हम बोलते हैं ईस्टर्न फ्रंट, जो अरुणाचल प्रदेश से लगता है चाइना को, जिसे हम बोलते हैं मैकमोहन लाइन, राइट। ये एक मेजर बॉर्डर है इंडिया एंड चाइना के बीच में, राइट। तो दो बॉर्डर्स में इंडिया एंड चाइना का इशू है दोस्तों, दो बॉर्डर्स में, दो फ्रंट में, दैट इज वेस्टर्न फ्रंट एंड ईस्टर्न फ्रंट। मैकमोहन लाइन है वो है ईस्टर्न फ्रंट का पार्ट, एंड जो अक्साई सीन वाला लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है वह है वेस्टर्न फ्रंट का पार्ट, राइट। तो इंडिया एंड चाइना के बीच में जो मेजर डिस्प्यूट है, ये सिर्फ ये दो बॉर्डर्स में है, राइट, दो बॉर्डर्स में है। एक तो मैकमोहन लाइन है जो कि अरुणाचल प्रदेश एंड चाइना की बॉर्डर है, एंड जो दूसरी है दोस्तों वो है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, जो बेसिकली है
जो बेसिकली है अक्साइसिन एंड हमारी कश्मीर के बीच में जो चाइना को लगती है। ऑल राइट, तो चलिए हम देखते हैं कि दो मेजर इश्यूज क्या थे। राइट, ये एक ओवरव्यू है, एक ओवरव्यू थे कि कैसे एक टेरिटोरियल, एक बॉर्डर डिस्प्यूट इंडो चाइना वॉर में कन्वर्ट हुआ। राइट, तो दो एक ओवरव्यू कारण क्या था, दो कॉजेस क्या थे। तो टिबेट यूज्ड टू बी अ बफर स्टेट इन पास्ट, बट इट्स एनेक्सेशन बाय चाइना कॉम्प्लिकेटेड द बॉर्डर इशू। राइट, तो पहले क्या होता था दोस्तों, वी डिड नॉट हैव अ डायरेक्ट डायरेक्ट बॉर्डर विद द चाइना। क्यों? क्योंकि बीच में टिबेट आ जाता था, बीच में टिबेट आ जाता था। ये जो रीजन आप देख रहे हैं दोस्तों, ये पहले टिबेट, ये यहाँ पे हम मकमोहन लाइन की बात कर रहे हैं बेसिकली। तो ये जो रीजन था दोस्तों, जो जैसे ये तो हमारा नॉर्थ, आप इस मैप में देखिए, तो ये एंटायर जो पार्ट था दोस्तों वो था टिबेट। राइट, तो ये ईस्टर्न फ्रंट में हम चाइना के साथ कोई भी डायरेक्ट बॉर्डर शेयर नहीं करते थे, बीच में टिबेट आता था जो कि एज अ बफर स्टेट हमारे लिए रोल प्ले करता था बिटवीन इंडिया एंड चाइना। बट जब 1959 में जब चाइना ने ग्रेजुअली टिबेट को एक्वायर करने लग गया दोस्तों, देन आवर नॉर्थ ईस्टर्न फ्रंटियर गॉट एक्सपोज्ड टू चाइना। राइट, एंड रिमेंबर द स्टेटमेंट विच वॉज गिवन बाय नेहरू जी, दैट अ स्ट्रॉन्ग चाइना इज एन एक्सपेंशनिस्ट चाइना। राइट, स्ट्रॉन्ग चाइना इज द एक्सपेंशनिस्ट चाइना। चाइना जितना स्ट्रांग होगा वो उतना एक्सपेंड करेगा, एंड दिस वॉज वन ऑफ द मेजर इशू। जैसे टिबेट चाइना के कंट्रोल में गया, हमारी दिल की धड़कने थोड़ी तेज हुई। क्यों? क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि जो चाइना है वो अरुणाचल प्रदेश को भी क्लेम करे, एंड बाद में वही हुआ। राइट, जो नॉर्थ ईस्टर्न फ्रंटियर एजेंसी, जो हम नेफा जानते हैं दोस्तों, ये नेफा है क्या? राइट, नॉर्थ ईस्टर्न फ्रंटियर एजेंसी जो आज के नाम पे हम जानते हैं, वो नेफा है क्या? ये नेफा बेसिकली कुछ डिस्ट्रिक्ट थे ऑफ असम एंड अरुणाचल प्रदेश। राइट, दे कंबाइनली कॉल्ड एस नेफा, दैट इज नॉर्थ ईस्टर्न फ्रंटियर एजेंसी। जो फाइव फिंगर्स पॉलिसी ऑफ चाइना है दोस्तों, ये पांच डिस्ट्रिक्ट की नेफा की बात करता है, जो चाइना क्लेम करता है कि वो चाइना के पार्ट है। राइट, सो चाइना का मेन जो फेस था वो यहाँ पे दिखा। राइट, तो फर्स्ट तो जो मेजर कॉज था दोस्तों वो था कि जो टिबेट जो पहले बफर स्टेट था वो इट वॉज एनेक्स्ड बाई चाइना। राइट, विच कॉम्प्लिकेटेड द बॉर्डर इशू। कैसे? क्योंकि अवर टेरिटरी ऑफ अरुणाचल प्रदेश गॉट एक्सपोज टू चाइना। ऑल राइट, द सेकेंड मेजर कॉज वॉज द बॉर्डर बिटवीन इंडिया एंड चाइना वॉज डिसाइडेड बाई मकमोहन लाइन ड्यूरिंग द ब्रिटिश एरा, एंड चाइना रिफ्यूज टू रिकॉग्नाइज दिस एज लाइन। राइट, तो जो मैकमोहन लाइन था दोस्तों, जो ब्रिटिशर्स एंड टिबेट के बीच में डिसाइड हुआ था, नॉट इवन ब्रिटिशर्स एंड चाइनीज, इट वॉज डिसाइडेड बाय ब्रिटिशर्स एंड टिबेटन सॉवरिन स्टेट। राइट, तो इसीलिए चाइना इसको एक्सेप्ट नहीं करता है दोस्तों। राइट, चाइना ये मानता है कि ये जो मैकमोहन लाइन थी, जब ये डिसाइड की जा रही थी, तो चाइना वॉज नॉट अ पार्ट ऑफ दिस अग्रीमेंट, चाइना वॉज नॉट अ पार्ट ऑफ दिस पर्टिकुलर एग्रीमेंट, इसीलिए इसको ये लीगली वैलिड नहीं मानता है चाइना। राइट, बट इंडिया स्टैंड इज वेरी क्लियर दैट मैकमोहन लाइन इज द रियल लाइन। वाई? क्योंकि पहले तो जो टिबेट थी दोस्तों, वो तो सॉवरेन स्टेट थी, वो उसका उस पर चाइना का कोई क्लेम नहीं था। राइट, एंड वी हैड ब्रिटिशर्स हैड ऑल द राइट टू साइन एंड डिसाइड द बॉर्डर्स विद द सॉवरेन स्टेट, दैट वॉज टिबेट। राइट, दैट इज वाई वी हैव डिसाइडेड अवर बाउंड्री, अवर बॉर्डर विद टिबेटन। राइट, एंड दैट वॉज ऑल लीगल। बट चाइना इस मैकमोहन लाइन को क्लेम करने से रिफ्यूज करता है। क्यों? क्योंकि चाइना बोलता है कि वेन मैकमोहन लाइन वॉज डिसाइडेड, आई वी वेयर नॉट द पार्ट ऑफ दैट पर्टिकुलर अग्रीमेंट, दैट इज वाई वी रिफ्यूज टू एक्सेप्ट मैकमोहन लाइन एज अ बॉर्डर, एज अ लीगल बॉर्डर बिटवीन इंडिया एंड चाइना। राइट, एंड वो बोलते हैं कि ये जो पांच फ्रिंजेस है दोस्तों नेफा के, राइट, उनकी जो बाउंड्री, अगर वो अपने उनकी अगर आप चाइनीज मैप में देखेंगे तो उनकी बाउंड्री बेसिकली यहां से जाती है दोस्तों, ऐसे जाएंगे। तो ये जो पांच आप डिस्ट्रिक्ट देख रहे हैं ना, जो लोंगजू दिख रही है, दिवांग वैली दिख रही है, एक्सेट्रा एंड एक्सेट्रा, ये सारे पांच इंपॉर्टेंट डिस्ट्रिक्ट हैं जो नेफा के पार्ट कंसिडर करता है कौन, चाइना। राइट, उसकी अगर चाइना की जो अगर बाउंड्री हम बनाए दोस्तों, चाइना की अगर हम बॉर्डर बनाए, तो चाइना का बॉर्डर कुछ ऐसे बनेगा, मैं आपको अगर दिखाऊं तो चाइना का बॉर्डर यहां से बनेगा, ऐसे बनेगा चाइना का बॉर्डर यहां बनेगा। राइट, अभी जो इंडिया का ये जो
अरुणाचल प्रदेश वाला टेरिटरी है उसको चाइना अपने टेरिटोरियल इंटीग्रिटी में कंसिडर करता है, राइट, जो कि ट्रू नहीं है, राइट। तो ये स्टोरी है पूरी, जो आपको मैं उम्मीद करता हूँ समझ में आ गई होगी, राइट। जो बनता है प्रीकर्सर, जो बनता है प्रीकर्सर ऑफ इंडो चाइना वार, राइट। जो हमने देखा कि बॉर्डर इशू कल्मिनेटिंग इंटू फुल टाइम वॉर, दैट इज 1962 वॉर, उसकी स्टोरी यहीं से शुरू होती है। तो पहला तो मैकमोहन लाइन वाला इशू हो गया दोस्तों, और अब जो दूसरा इशू है वो है अक्साई चीन वाला इशू। अक्साई चीन का क्या इशू था दोस्तों, अगर हम देखें तो चाइना का ये वाला जो रीजन है, ये वाला टिबेट रीजन है, राइट, टिबेट रीजन है, तो ये रीजन है वो तो टिबेट वाला रीजन है, राइट, टिबेट रीजन है। बट चाइना का यहां पे एक टेरिटरी है दोस्तों जिसको चाइना बोलता है जिंगजियांग, जिंगजियांग। चाइना की जितनी मुस्लिम पॉपुलेशन है दोस्तों वो रहती है जिंगजियांग में, राइट। एंड जैसे कि मैंने आपको बताया, टू कनेक्ट मेनलैंड चाइना, राइट, टू कनेक्ट मेनलैंड चाइना, जो यहाँ कोस्टल चाइना है, राइट, अगर आप मैप में देखें तो जो कोस्टल चाइना है उसको जिंगजियांग से कनेक्ट करने में दोस्तों दो ऑप्शन हो सकते हैं। या तो वो ऐसे नॉर्थ से पूरा कनेक्ट कर सकते हैं, नॉर्थ वो जो मंगोलिया वाला रीजन है वहां से कनेक्ट कर सकते हैं, या तो फिर वो डाउन साउथ में जो एक डेजर्ट एरिया है वहां से कनेक्ट कर सकते हैं, राइट। तो जो नॉर्थ वाला ऑप्शन था दोस्तों वो पॉसिबल नहीं था चाइना के लिए, राइट, क्यों, क्योंकि उनकी टोपोग्राफी, उनकी जो हिली टेरेन्स थे वो बहुत ही मुश्किल थे। तो चाइना ने क्या डिसाइड किया, चाइना ने पहले तिब्बत एक्वायर किया, राइट। तो चाइना ने डायरेक्ट तिब्बत से लेके हमारी कश्मीर की अक्साई चीन वाले रीजन से एक रास्ता बना दिया कनेक्टिंग जिंगजियांग, राइट। ये 1200 किलोमीटर की मिलिट्री हाईवे थ्रू अक्साई चीन पास करवा दी चाइना ने, राइट। एंड द फनीएस्ट पार्ट ऑफ दिस, इंडिया वॉज नॉट अवेयर ऑफ ऑल दिस थिंग, राइट। इंडिया को मालूम ही नहीं था कुछ ऐसा था, ना कोई सैटेलाइट, ना कोई लीड मिली इंडिया को, कुछ भी नहीं। जो इंडियन ओरिजिन इंडिविजुअल चाइना में रहते थे, जब चाइना के अखबारों में ये बात छपी कि अक्साई चीन के थ्रू चाइना ने 1200 किलोमीटर की एक मिलिट्री हाईवे बना दी है कनेक्टिंग तिब्बत विद सिंगजियांग, तो वहां के लोगों ने इंडियन गवर्नमेंट को ये इन्फॉर्म किया दैट नाउ चाइना हैज बिल्ट अ मिलिट्री हाईवे इन अक्साई चीन, राइट। फिर नेहरू जी के जो नयन थे, जो आंख थे वो खुले, राइट। फिर नेहरू जी को ये पंचशील का असली वो समझ में आया, ये सब जो बोल बच्चन था वो सब समझ में आया। फिर क्या हुआ, आफ्टर द पंचशील अग्रीमेंट इंडिया होप टू रिजॉल्व द बॉर्डर डिस्प्यूट थ्रू मकमोहन लाइन बट प्रूव फ्यूटाइल, राइट। फिर जितने ये पंचशील वंचशील की जो एग्रीमेंट जो हम बात कर रहे थे दोस्तों, जो हम हवे में थे, पहली बार हम जमीन में आ गए, पहली बार हमें चाइना की ट्रू फेस सामने दिखी कि चाइना असली में है क्या, राइट। हमने तिब्बत जाने दिया, हमने इंडो टिबेटन जो ट्रीटी 1904 में साइन हुई थी वो जाने दिया, हमने तिब्बत को भी अपने हाथों से जाने दिया, चलो तब तक सब ठीक था, राइट। हमने पंचशील अग्रीमेंट साइन किया, हमने सब किया, सब ठीक था। बट जब चाइना ने अक्साई चीन के थ्रू एक मिलिट्री हाईवे बना दिया 1200 किलोमीटर का कवरिंग अक्साई चीन विच वॉज पार्ट ऑफ इंडिया, तब इंडिया को लगा कि यस नाउ इट इज समथिंग वेरी सीरियस, राइट। एंड उससे भी ज़्यादा मजे की बात ये थी दोस्तों, जब चाइना की सैटेलाइट मैप्स निकाल के आए तो चाइना स्टार्टेड शोइंग दिस रीजन, द अक्साई चीन वाला रीजन इन इट्स मैप, राइट। जो अक्साई चीन वाला रीजन था दोस्तों, चाइना ने उसको अपनी टेरिटरी में शो करना स्टार्ट कर दिया था मैप में। फिर इंडिया को समझ में आया कि नाउ चाइना इज शोइंग इट्स ट्रू फेस, चाइना इज शोइंग इट्स ट्रू ड्रैगन नेचर, राइट। जो ड्रैगन हम जानते हैं, चाइना इज शोइंग इट्स ट्रू ड्रैगन नेशन, एंड इंडिया इज स्ट्रॉन्गली प्रोटेस्टेड अगेंस्ट दिस पर्टिकुलर एग्रेशन, राइट। तो ये था एक फैसेट, राइट। फिर हुआ एक कारण जो इंडो चाइना वॉर का था दोस्तों, वो था बॉर्डर डिस्प्यूट, राइट। बॉर्डर डिस्प्यूट राइट ऑफ अक्साई चीन, राइट, अक्साई चीन। सेकेंड जो इशू था दोस्तों, राइट, सेकेंड जो इशू, जो ये वॉर हम अभी देख रहे हैं कि इंडो चाइना वॉर कैसे, किन कारणों के कारण से हुआ, राइट, इंडो चाइना वॉर किन कारणों के कारण से हुआ, राइट। तो पहला तो था बॉर्डर डिस्प्यूट, जिसपे हम देखे अक्साई चीन पार्ट, एंड हमने ऑल्सो देख लिया नेफा वाला पार्ट, दैट इज नॉर्थ ईस्टर्न फ्रंटियर एजेंसी। अब ये जो तीसरा रीजन है, दूसरा रीजन है दोस्तों, वो है दलाई लामा एंड टिबेटन
and Tibetan uprising in the year 1959, right? Dalai Lama. दोस्तों यहाँ पे प्रॉब्लम क्या हुई, राइट? दलाई लामा के भारत आ जाने से चाइना को क्यों गुस्सा आया, चाइना को क्यों खुजली हुई, राइट? क्या बड़ा बात है, उसको जो टेरिटरी चाहिए थी वो तो मिल गई, उसको टिबेट चाहिए था वो तो उसको मिल गया, बट दलाई लामा भारत आ गए उससे क्या प्रॉब्लम हुआ, राइट? तो दलाई लामा अगर अकेले आ जाते दोस्तों तो उससे प्रॉब्लम नहीं होता चाइना को, दलाई लामा अपनी पूरी स्टेट मशीनरी के साथ भारत आ गए। जो लोग टिबेट रीजन को रूल करते थे, जो लोग वहां रहते थे, वो अपने मेजॉरिटी ऑफ द लोगों के साथ में भारत आ गए, राइट? वहां पे कुछ छंद लोग ही बचे, वहां के कुछ लोकल ट्राइब्स ही टिबेट रीजन में बचे, राइट? अब चाइना को चाहिए था कि सिर्फ टिबेट चाइना का पार्ट बन जाए, राइट? वहां की जो रूलिंग मशीनरी है, स्टेट मशीनरी है, वो वहां रह के रूल करे, राइट? बट अंडर दी सॉवरेनिटी ऑफ चाइना, राइट? जो ताइवान में हो रहा है, जो हांगकांग में हो रहा है, वैसे टिबेट में भी हो। बट क्या हुआ, दलाई लामा अपने पूरे स्टेट मशीनरी, अपने पूरे सपोर्टर्स के साथ भारत में आ गए, राइट? भारत में असाइलम मांगा एंड भारत जवाहरलाल नेहरू ने ग्रांट कर दिया। अब चाइना को आया गुस्सा, चाइना को ये खुजली हुई कि अब तिब्बत को रूल हम कैसे करेंगे, राइट? क्योंकि वो मेनलैंड चाइना से काफी दूर है, काफी अलग है, उसको इस रिमोट पार्ट ऑफ लोकेशन में रूल करने के लिए अपनी एक खुद की स्टेट मशीनरी बनानी पड़ेगी, राइट? चाइना पहले सोचता था कि वहां पे स्टेट मशीनरी पहले से रहेगी तो सिर्फ हम मिलिट्री डिप्लॉय करके उस एरिया को सिक्योर कर सकते हैं, बट अब यहाँ से पूरी की पूरी स्टेट मशीनरी ही दलाई लामा के साथ भारत आ चुकी थी एंड धर्मशाला, जो एक बहुत खूबसूरत जगह है हिमाचल प्रदेश में, वहाँ पे अपना असाइलम बसा चुके थे, राइट? फिर आया चाइना को गुस्सा एंड उन्होंने डायरेक्ट ये बोला कि नाउ इंडिया इज इंटरफियरिंग इन दी डोमेस्टिक अफेयर्स ऑफ चाइना, नाउ इंडिया इज इंटरफियरिंग इन दी डोमेस्टिक अफेयर्स ऑफ चाइना which is violating the Panchsil agreement, ऐसा चाइना का कहना था, राइट? जो फाइव प्रिंसिपल थे पंचशील अग्रीमेंट में दोस्तों, उसमें एक क्या था, म्यूचुअल नॉन इंटरफियरेंस इन द अफेयर्स ऑफ ईच अदर स्टेट, राइट? नॉन इंटरफियरेंस, म्यूचुअल रेस्पेक्ट फॉर सॉवरेनिटी एंड इंटीग्रिटी ऑफ स्टेट, राइट? तो जैसे दलाई लामा एंड उनके सपोर्टर्स को इंडिया ने असाइलम ग्रांट किया, चाइना का पहला रिस्पॉन्स था इंडिया हैव वायोलेटेड द पंचशील अग्रीमेंट, राइट? बाय इंटरफियरिंग इन द डोमेस्टिक अफेयर्स ऑफ चाइना, राइट? सो दिस बॉर्डर इशू फाइनली लेड टू द 1962 व्हेन चाइना लॉन्च्ड अ स्विफ्ट एंड मैसिव अटैक ऑन बोथ अक्साइसिन एंड नेपाल। ये हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया था। तो जो पहला इशू था दोस्तों वो था बॉर्डर डिस्प्यूट, राइट, ऑफ नेफा एंड अक्साइसिन बॉर्डर डिस्प्यूट। जो दूसरा था वो था हिज होलीनेस दलाई लामा वाला इशू, दलाई लामा seeking asylum in India, right? So इससे क्या हुआ, इससे finally हुआ war, right? ये दो main कारण थे दोस्तों, majorly तो border dispute ही था, ये दो कारण culminate हुए 1962 India China war में, all right? India China war में दोनों convert हुए, right? तो India China war में जो China था दोस्तों, we were in very very weak position, right? जो वॉर हुआ दोस्तों उसमें इंडिया बुरी तरीके से डिफीट हुआ, राइट? बिकॉज वी वेर नॉट प्रिपेयर्ड, वी वेर नॉट एक्सपेक्टिंग दैट चाइना विल टेक सच अ मेजर स्टेप, राइट? बट इसके पीछे भी एक स्टोरी है जो मैं आप सबको बताना चाहूंगा, राइट? 1962 चाइना के लिए ये कभी भी इजी स्टेप नहीं हो सकता था दोस्तों टू इन्फ्लिक्ट वॉर ऑन इंडिया, राइट? क्योंकि मेजर पावर्स थे जैसे कि यूएसएसआर रशिया, राइट, और भी बहुत सारे वेस्टर्न कंट्रीज थे, ब्रिटेन था, दे वेयर द सपोर्टर्स ऑफ इंडिया, राइट? बट 1962 में एक और दुनिया में एक ऐसी इंसिडेंट चल रही थी जो चाइना के लिए एज अ वेरी वेरी प्रोपीशियस साबित हुआ टू इन्फ्लिक्ट वॉर ऑन इंडिया, राइट? 1962 में आपको अगर मालूम होगा तो क्यूबन मिसाइल क्राइसिस चल रही थी दोस्तों, क्यूबन मिसाइल क्राइसिस चल रही थी, व्हेन द टू मेजर पावर्स ऑफ द वर्ल्ड वेयर ऑन द वर्ज ऑफ न्यूक्लियर अटैक,
ऑन द वर्ज ऑफ न्यूक्लियर अटैक, राइट। दोनों अपने अपने न्यूक्लियर आर्मामेंट क्यूबा में डिप्लॉय कर चुके थे, राइट। देर वॉज जस्ट अ मूवमेंट ऑफ अफार जो न्यूक्लियर अटैक को डिटोनेट कर देता, राइट, उसको लॉन्च कर देता। तो जो पूरी दुनिया की नज़र थी दोस्तों वो थी क्यूबन मिसाइल क्राइसिस के ऊपर, क्यूबन वॉर के ऊपर, राइट। टू द न्यूक्लियर थ्रेट बिटवीन लूमिंग ओवर द एंटायर वर्ल्ड उसके ऊपर में थी, राइट। तो ये ईयर चाइना को लगा कि हम दुनिया से बच सकते हैं एंड हम इंडिया के ऊपर वॉर इन्फ्लिक्ट कर सकते हैं। यूएसए के अंदर भी डर था एंड यूएसएसआर के ऊपर भी न्यूक्लियर थ्रेट था दोस्तों, इसीलिए जो हमारी मिलिट्री सप्लाई थी वो भी बहुत ज़्यादा वीक हो चुकी थी, राइट। क्योंकि यूएसएसआर एंड यूएसए दोनों के ऊपर थ्रेट था तो वो पहले अपने घर बचाएंगे दूसरों को मदद करने से पहले, राइट। सो द मिलिट्री सप्लाई फ्रॉम रसिया वॉज ऑल्सो डिक्लाइन। तो ये टाइम चाइना को लगा कि इज द मोस्ट फ्रूटफुल, मोर प्रोपिशियस टू डिक्लेयर वॉर ऑन इंडिया, राइट। एंड यही चाइना ने किया। चाइना डिक्लेयर्ड वॉर इन द ईयर 1962 ऑन इंडिया, राइट। एंड एस इंडिया वॉज अनप्रिपेयर्ड फॉर ऑल दिस, नेहरू जी फेस्ड हिज फर्स्ट नो कॉन्फिडेंस मोशन इन रिगार्ड टू हिज फेलियर टू प्रॉपरली असेस द चाइनीज इंटेंशन, राइट। नेहरू जी फर्स्ट अपनी नो कॉन्फिडेंस मोशन लोअर हाउस में उनको फेस करना पड़ा क्योंकि उनकी इल एनालिसिस ऑफ बिकॉज ऑफ हिज इल एनालिसिस ऑफ द इंडो चाइना वॉर, राइट। सो इंडियाज फॉरेन पॉलिसी एंड सिक्योरिटी पॉलिसी टुक अ डेफिनेट चेंज आफ्टर दैट पर्टिकुलर वॉर, राइट। सो ये एक मेजर पिवटल पॉइंट है दोस्तों इन इंडियाज फॉरेन अफेयर्स, राइट। इंडियाज की जो फॉरेन पॉलिसी थी ये 1962 से पहले जो आइडियलिस्ट नेचर की थी दोस्तों, आइडियलिस्ट गांधीयन नेचर की थी, वो एक काइंड ऑफ रियलिज्म की तरफ टर्न होने लगी, राइट। वी स्टार्टेड लुकिंग एट वर्ल्ड फ्रॉम मोर रियलिस्टिक पर्सपेक्टिव देन द नेहरूस आइडियलिस्टिक पर्सपेक्टिव एंड गांधीयन पर्सपेक्टिव, राइट। सो विद इन टू ईयर्स China conducted a nuclear test and India had to increase defense investment, right? So, दो साल के बाद 1964-65 में China ने अपना न्यूक्लियर टेस्ट किया दोस्तों, एंड इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए इंडिया ने अपनी डिफेंस इन्वेस्टमेंट थी उसको भी बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया, राइट। दस इंडिया's न्यूक्लियर टेस्ट वॉज ऑल्सो अ रिजल्ट ऑफ थ्रेट पोस्ट बाय बोथ पाकिस्तान एंड चाइना, राइट। सो कुछ साल बाद इंडिया ने भी अपनी न्यूक्लियर टेस्ट की थी दोस्तों, फर्स्ट जो पोखरण वाली टेस्ट थी, राइट। अगर आपको याद होगा तो पोखरण वाली जो टेस्ट थी दैट वॉज बेसिकली इन रिस्पॉन्स टू दी थ्रेट दैट वॉज पोज्ड फ्रॉम बोथ दी पाकिस्तान एंड चाइना, राइट। सो ऑल्सो द वॉर मेड द इंडो चाइना कॉन्फ्लिक्ट अ पार्ट ऑफ ग्लोबल कोल्ड वॉर, राइट। अब ग्लोबल कोल्ड वॉर क्यों? क्योंकि चाइना पोस्ट दिस इंडो चाइना वॉर दोस्तों, चाइना स्टार्टेड इंक्लाइनिंग मोर टुवर्ड्स यूएसए एंड इंडिया स्टार्टेड इंक्लाइनिंग मोर टुवर्ड्स द यूएसएसआर, राइट। यूएसएसआर हम जो थे, इंडिया जो थी दोस्तों, वो यूएसएसआर की तरफ इंक्लाइन होने लग गई एंड चाइना स्टार्टेड स्विफ्टिंग टुवर्ड्स द यूएसए, राइट। इंडिया चाइना स्टार्टेड ड्रिफ्टिंग टुवर्ड्स द यूएसए। चाइना का यूएसए के तरफ मुड़ना दोस्तों, उसमें पाकिस्तान का एक बहुत बड़ा हाथ था बिकॉज पाकिस्तान इज रिस्पॉन्सिबल व्हीकल टू टेक और कनेक्ट चाइना विद द यूएसए, राइट। एंड सिमिलरली इंडिया टर्न टुवर्ड द यूएसएसआर। इफ वी रिमेंबर इन 1971 इंदिरा गांधी फॉर्मली साइंड अ फ्रेंडशिप ट्रीटी विद द यूएसएसआर, राइट। So thus the war took a heavy toll on India-China relation and took it many years to normalize the relation again, right? So this entire incident of 1962, it took a heavy toll on India's relation with the China. And as we all know that even to this day, we have a kind of not so normal relation with the China, right? Because of the several incident in the history which shapes the foreign policy with China that we will be discussing when we will be talking about the India-China relation, right? India-China relation. Today we were mainly discussing about the Nehruji's policy towards the several incidents during his phase, right?
So his approach in the Kashmir issue we have discussed, right? How peacefully he wanted to resolve by taking the entire issue to United Nations Security Council, right? Then the second issue that we learned about is the 1962 Chinese Indochina War, right? Where he's basically the not so okay analysis of the entire issue led to such a massive defeat of India in the 1962 Chinese Indochina War, right? So with this, we are done with today's lecture, everyone. And thank you so much for watching, champs. Thank you for your patience. आप इतनी सेहत से बैठ के ये लेक्चर सुन रहे हैं, दैट मीन्स यू डिजर्व टू बी इन द पोजिशन विच रिक्वायर्स लॉट ऑफ पेशेंस एंड परसेवरेंस, राइट? सो विद दिस, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग. इफ यू रियली लाइक दिस पर्टिकुलर लेक्चर, आई नो यू ऑल शो लॉट ऑफ लव टू मी, यू शावर लॉट ऑफ लव ऑन द एग्जीक्यूटिव आईएएस कम्युनिटी, राइट? सो जस्ट टू रीइटरेट, इफ यू स्टिल लव अस, देन प्लीज ensure to show your love by subscribing, liking and sharing this video with your closed ones, right? And also subscribe this particular channel, that is Executive IAS. And until very next time, this is your host, guide and friend Naman Raj Gupta signing off. Keep watching, keep learning with Executive IAS, your ultimate guide.